भाई बहुत मजा साले खून से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए। अरे डॉक्टर साहब कहाँ जा रहे हो इतने गुस्से में? साला इस खांसी वायरस के चक्कर में हमारा 6 करोड़ फूट गया। लो मेरे भाई नर्स को लेकर भाग गया। आज साले को ऐसा अमेरिकन सुई लगाऊंगा कि पूरे खानदान को खांसी नहीं आएगा। तुम इसका पैर पकड़ो। अबे मेरी सुई वापस कर दे, बड़ी महंगी सुई अमेरिका से मंगाया है।